हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। और उम्मीद करता हूं भाई लोग सब बढ़िया होंगे, बढ़िया ही रहना। सो दोस्तों, आज की हम जो वीडियो बनाने वाले हैं वो इस कट कट साउंड के ऊपर बनाने वाले हैं। एज यू कैन सी, ये ना इस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। जब मैं रास्ते में चलते हैं तो किट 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 इसी में से ही आवाज़ आती है। पता चल जाता है कि हाँ भाई, यही एक सबसे बड़ी दिक्कत दे रहा है। ठीक है। अब इसकी आवाज़ के काफ़ी रीज़न हो सकते हैं, तो उन्हीं रीज़न्स को हम आज जानेंगे। जैसे ये रबड़ की भी दिक्कत हो सकती है, ऊपर वाली यहाँ रबड़ जो लगी रहती है वहाँ की भी दिक्कत हो सकती है। तो हम देखेंगे क्या करना है क्या नहीं। तो सबसे पहले समय ना बर्बाद करते हुए इसको ओपन करेंगे। लेकिन अपाचे के केस में जिनमें इस तरीके के बोल्ट पहले लगे होते हैं, मैं बता दूं कि जब भी कैलिपर को खोलें पहले इन वाले बोल्टों को पहले खोलें, इसी में ही लगे हुए। ठीक है। आप ऐसा ना हो कि क्या बोलते हैं, इसको कैलिपर को उतार लें, निकाल लें और फिर खोलें, नहीं। क्योंकि इनके अंदर ना ये 5 नंबर के ये एलन की के बोल्ट लगे होते हैं, जो कि कैलिपर को बाहर निकालने के बाद कभी कभी खुलते ही नहीं है। इनका मन ही नहीं करता है कि हाँ भाई साहब मैं खुल जाऊँ। दिखा देता हूँ आपको, जैसे कि देख लो, ये जो होते हैं ये वाले अंदर के जो, ठीक है, 5 नंबर की एल की है। तो उन्हीं से इसको खोलेंगे। पहले इसको लूज कर लेंगे, लूज क्या पूरा खोल ही लेंगे, तब जाके हम इनको खोलेंगे। ठीक है। तो अभी तक की प्रोसेस में प्रॉब्लम तो मैं आगे बताऊंगा कि हाँ क्या क्या हो सकती है, लेकिन अभी मैं इनको ओपन कर दे रहा हूँ। इनको ओपन करने के बाद फिर मैं इन 2 बोल्टों को, पूरे कैलिपर को ही बाहर निकाल लेता हूँ। हाँ तो दोस्तों, जैसे कि मैंने इसको खोल लिया है, और जो इसमें दिक्कत मालूम चली है वो ये है कि इसका ये आवाज़ कर रहा है। इसकी जो रबड़ है ना, ये रबड़ और ये रबड़ दिक्कत दे रही है। इनकी रबड़ जैसे देख सकते हैं यही आवाज़ कर रही है। और एक जो अंदर की जो पिन है, मैं इसका भी एक बार हैक आपको बताता हूँ। तो अभी तक ये मालूम चला है कि ये रबड़ ख़राब हो गई है। अब मैं देखता हूँ कि रबड़ तो ओरिजिनल मिलेंगी नहीं इसकी। अब मैं इसी को ही ग्रीस व्रीस करके, इसको खोल के इसमें ग्रीसिंग करके लगाऊंगा। सेम ऐसे ही इस पत्ती के बारे में। तो पहले मैं इसको खोल लेता हूँ, तब जाके आपको बताता हूँ। हाँ तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने इसमें से पूरा तामझाम निकाल दिया और पता चला है कि इसकी ये वाली जो रबड़ है, ये जो यहाँ जो लगी रहती है, ये देखो ये हो गई है ख़राब। अब मेरे पास तो दूसरी है नहीं, तो मैं इसको जैसे तैसे करके इसी में ही फंसा दूंगा और जुगाड़ करूंगा कि ये रबड़ कहीं से मिल जाए। है एक मेरे जानकार मैकेनिक, में उनसे अरेंज करवा के इसमें लगवा दूंगा। तो एक प्रॉब्लम तो ये निकली, पहली प्रॉब्लम। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि इसकी जो पत्ती जो लगी रहती है ना, ये यहाँ पत्ती लगी रहती है इस तरीके से करके, ये जो खांचे हैं ये इधर लगे रहते हैं। तो मैंने क्या किया, ये पत्ती आप जानते हो यहाँ लगी रहती है इस तरीके से करके, यहाँ पर इस तरीके से करके लगी रहती है। तो एक सेकेंड अभी। हम्म तो जो पत्ती को इस तरीके से ना, इसको क्या करना, आपको थोड़ा थोड़ा सा ना ऊपर उठा देना है। इसको थोड़ा थोड़ा सा ऐसे कर देना है, ऊपर उठा देना है इस तरीके से करके। सॉरी हाँ, ऐसे कर देना है थोड़ा सा ऊपर, जिससे कि जो डिस्क जो पैड रहेंगे ना वो थोड़े से ऊपर की तरफ रहेंगे। ठीक है। क्योंकि ये ओवर द टाइम ना, ये पत्ती भी अपनी टेंशन लूज कर देती है और ये नीचे रह जाती है डिस्क। और जो ये पत्ती है ना, थोड़ी सी ऐसे हो जाती है इधर की तरफ। तो इसको थोड़ा थोड़ा सा ऊपर कर देना है, थोड़ा थोड़ा सा, जैसे मैंने ऐसे कर दिया है, ऐसे और थोड़ा सा ऐसे। ठीक है। इस तरीके से करके, और इसको सेट कर देना है अपने आराम से इस तरीके से करके। क्योंकि होता क्या है कि पत्ती जब ये थोड़ा सा नीचे की तरफ हो जाती है ना यहाँ से, तो पैड में आ जाती है टेंशन। क्या है कि थोड़ा सा गैप क्रिएट हो जाता है, जिसकी की वजह से वो आवाज़ करते हैं। मैंने 1-2 केस में ऐसा देखा है कि हाँ ये आवाज़ करते हैं, और इसको ऊपर करने के बाद ये थोड़ा सा काम अपना करने लग जाता है। ज़्यादा मत कर देना, कहीं टूट तोड़ दो आप इसको। तो इसको थोड़ा सा ऊपर करके, पहली प्रॉब्लम ये। दूसरी प्रॉब्लम इस रबड़ का होता है। ये रबड़, आप कभी भी ऐसी प्रॉब्लम है, रबड़ को आप हमेशा देख लें रबड़ है सही है कि नहीं। ठीक है। और तीसरी प्रॉब्लम ये जो है, ये इसमें जो लगा रहता है इस तरीके से करके, हाँ, इसको आप अच्छे से, मैंने इसमें रेगमार सैंड पेपर से इसको घिसाया अच्छे से। तो इसको घिसने के बाद, इसको अच्छे से घिसने के बाद इसमें से हल्का सा ग्रीस लगा के तब जाके आपको लगाना है। ज़्यादा भी नहीं, कहीं ऐसा ना हो कि वो हालांकि ब्रेक पैड पे आएगा नहीं, बट ठीक है, इसको हल्का सा ग्रीस करके तब जाके इसको लगाना है। ठीक है। तो यही 3 प्रॉब्लम हो सकते हैं। मैं एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। पहली प्रॉब्लम इस रबड़ का होता है, बेसिकली जो रबड़, बाहर की आवाज़ को इग्नोर करना।
तो मैं कहाँ था भाई, हाँ पहली प्रॉब्लम होती है रबड़ की, जो मैंने रबड़ आपको दिखाई थी, ठीक है, रबड़ की प्रॉब्लम होती है। दूसरी इसकी होती है, ये थोड़ा सा अगर इसमें प्ले आ जाए तो इसको अच्छे से ग्रीस करके लगा दें। और तीसरी होती है इस पत्ती की, इस पत्ती को आप थोड़ा सा ऊपर की तरफ कर दें, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में। अगर इन तीनों चीज़ों को आप चेक कर लेंगे तो आपकी ये जो प्रॉब्लम है ब्रेक की कट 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 की आवाज़ बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे बताएं कि आपके लिए वीडियो कितनी हेल्पफुल रही। अगर हेल्पफुल है तो भाई लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।